students. Today we start our new chapter, soil. Okay. In previous lecture we completed the last chapter. Now we start our new chapter. It's soil. Soil क्या होता है? आपको पता है कि soil होता क्या है? Soil is very important part of our life. ठीक है? It's very important for agriculture. ठीक है? और विदाउट एग्रीकल्चर हमारी लाइफ पॉसिबल नहीं है, ये आपको सब पता है. पर सॉइल क्या है, वो कह रहे हैं कि ये बहुत इम्पॉर्टेंट है. किसके लिए? हमारे एग्रीकल्चर के लिए. क्योंकि हमें जो फूड मिलता है वो हमें कहाँ से मिलता है? यदि हम एग्रीकल्चर करेंगे तभी हमें फूड मिलेगा, शेल्टर मिलेगा. तो क्या है, सॉइल इसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है. ठीक है, देखो, सॉइल इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट नेचुरल सोर्स. आपको पता है कि ये क्या है? नेचुरल रिसोर्स है. ठीक है, आगे हम डिस्कस करेंगे ये कैसे बनती है. ठीक है, पर ये क्या है, अभी आपको इतना ही पता है कि ये नेचुरल रिसोर्स है. ठीक है, और हमें प्लांट्स को ग्रो करने के लिए हमें सॉइल चाहिए होती है. वो पता है कि सॉइल भी एक तरह की नहीं होती, डिफरेंट टाइप्स की सॉइल होती है. ठीक है, और डिफरेंट टाइप्स की सॉइल की हर एग्रीकल्चर को ग्रो करने में, हर प्लांट्स को ग्रो करने में एक ही तरह की सॉइल की जरूरत नहीं पड़ती है. डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल की जरूरत पड़ती है. ठीक है, वो डिपेंड करता है उसके टेम्परेचर पर. ठीक है, उस प्लांट को कैसा टेम्परेचर चाहिए, कितना पानी चाहिए. ठीक है, कितना वाटर चाहिए. तो सबकी जो सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी डिफरेंट होती है. सब सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सेम नहीं होती है, किसी की ज़्यादा होती है, किसी की कम होती है. तो ये क्या है, डिफरेंट तरह की सॉइल होती है, और डिफरेंट प्लांट्स को ग्रो करने के लिए डिफरेंट टाइप्स की सॉइल ही हमें जरूरत पड़ती है. क्लियर? फिर देखो, आपको पता चल गया सॉइल इज द वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स. फिर इसकी इम्पोर्टेंस क्या है? सॉइल अलाउज द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स. आपको पता है कि सॉइल हमें अलाउ करती है, सॉइल की वजह से ही प्लांट्स को आप ग्रो कर सकते हैं. ओके, इट सप्लाइज वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स दैट आर रिक्वायर्ड इन द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स. जो भी प्लांट को न्यूट्रिएंट चाहिए, जितना वाटर चाहिए, वो कौन सप्लाई करता है? वो प्लांट को कौन सप्लाई करेगा? सॉइल ही सप्लाई करके जितने भी न्यूट्रिएंट्स प्लांट को चाहिए होते हैं वो कहाँ से सप्लाई होते हैं? वो सॉइल से ही सप्लाई होते हैं. ठीक है, और जो वाटर है वो कैसे सप्लाई होता है? उसको प्लांट्स को सॉइल से ही वाटर मिलता है. ठीक है, इसलिए ही हमें सॉइल हमारे लिए बहुत, एक एग्रीकल्चर के लिए सॉइल बहुत नेसेसरी होती है, बहुत ज़रूरी होती है, और बहुत उसको, इसके बिना हम एग्रीकल्चर हमारे लिए पॉसिबल ही नहीं. यदि अच्छी सॉइल होगी तो हमारी एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छा होगा. क्लियर? देखो, इट सप्लाइज वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स दैट आर रिक्वायर्ड इन द ग्रोथ ऑफ प्लांट. प्लांट को ग्रोथ करने के लिए जो भी चाहिए होता है वो कहाँ से सप्लाई होता है? सॉइल से होता है. ठीक है, the soil is the main part of agriculture. जो soil है वो मेन पार्ट है किसका? एग्रीकल्चर का. इसके बिना एग्रीकल्चर पॉसिबल नहीं है. इट्स अ वेरी मेन पार्ट ऑफ द एग्रीकल्चर. ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द एग्रीकल्चर. ओके, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल सपोर्ट डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्रॉप. वो कह रहे हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल होती है, एक तरह की सॉइल नहीं होती है. डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल सपोर्ट करती है डिफरेंट क्रॉप्स को. ठीक है, हर क्रॉप को एक ही तरह की सॉइल नहीं चाहिए होती, डिफरेंट क्रॉप्स को डिफरेंट क्रॉप चाहिए होती है. इसी जैसे मैंने कॉटन ग्रो करने, तो कॉटन को ब्लैक सॉइल चाहिए होती है. ठीक है, तो हर जो क्रॉप को ग्रो करने के लिए डिफरेंट टाइप की सॉइल जरूरी होती है, नेसेसरी होती है. क्लियर? फिर मैनी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लिव इन द सॉइल. जो छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी हैं ना, वो भी किस में रहते हैं? सॉइल में रहते हैं. ठीक है, तो ये क्या इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में सॉइल की? एक तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो भी होते हैं वो सॉइल में रहते हैं. ठीक है, ये हमारी क्रॉप के लिए बहुत नेसेसरी है, क्योंकि हमारे प्लांट्स को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है, वाटर प्रोवाइड करती है. जो भी नेसेसरी थिंग्स जो हमारे प्लांट को चाहिए वो कहाँ ग्रो करने के लिए वो कौन प्रोवाइड करता है? सॉइल प्रोवाइड करती है. ये थी उसकी इम्पोर्टेंस. ये क्या इम्पोर्टेंस है हमारे लिए सॉइल? ओके, ना अब है कि सॉइल प्रोफाइल किसको बोलते हैं? सॉइल प्रोफाइल किसको बोलते हैं? जो एक सॉइल है ना, वो डिफरेंट लेयर्स से बना हुआ है. सॉइल कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट लेयर्स. एक थिंग से नहीं बना, उसकी डिफरेंट लेयर्स होती हैं. जो भी सॉइल्स की होती है ना, उसकी डिफरेंट लेयर्स होती है. जैसे लेयर्स मीनिंग जैसे उसमें ह्यूमस भी होता है. ठीक है,
उसी सॉइल में ग्रेवल भी होते, मतलब कंकर भी होते हैं, क्ले भी सॉइल होती है, उसमें सैंड्स भी होते हैं, ठीक है, ह्यूमस भी होता है। तो मतलब उसकी ये लेयर्स है कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की लेयर्स होती है एक सॉइल में। एक ही तरह की सॉइल नहीं है, उसमें डिफरेंट लेयर्स है, उसमें सैंड भी है, उसमें क्ले भी है, उसमें ग्रेवल भी है, ठीक है, उसमें ह्यूमस भी है। ये लेयर है, मतलब जो सैंड जो मेरी सॉइल है वो कंसिस्ट ऑफ किससे बनी है, डिफरेंट लेयर से। उसको हम क्या बोलते हैं, सॉइल प्रोफाइल बोला जाता है। देखो सॉइल प्रोफाइल में क्या होता है, कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट लेयर। देखो सॉइल प्रोफाइल क्या होता है, ये डिफरेंट लेयर से बना है, जिसको हम क्या बोलते हैं, होरिजन ऑफ द सॉइल। इसको हम होरिजोन्स ऑफ सॉइल ही बोला जाता है। जो ये लेयर से बना है उसको हम क्या बोलते हैं, होरिजोन्स ऑफ सॉइल। सॉइल प्रोफाइल किससे बना है, कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट लेयर से, डिफरेंट लेयर से बना है, ठीक है। जो सॉइल प्रोफाइल है डिफरेंट लेयर से बना है, इसको हम होरिजोन्स ऑफ द सॉइल भी बोलते हैं। मैंने आपको डिफरेंट लेयर्स बता दी, कौन कैसी लेयर्स होती है, ह्यूमस होता है, ग्रेवल होता है, सैंड होता है, ठीक है। तो ये क्या है, डिफरेंट लेयर्स है। आप चाहो तो एक वाटर लो, एक टम्बलर लो, उसमें वाटर डालो, ठीक है। जो मिट्टी लो, ठीक है, कई बार मिट्टी में क्लम्स होते हैं, उसको हाथ से आप ब्रेक डाउन कर लो, तो उसको डालो, थोड़ी देर ऐसे पड़े रहने दो, तो देखोगे अलग अलग पार्टिकल्स अलग अलग आपको दिखाई देंगे, ठीक है। ऊपर कहीं आपको ह्यूमस दिखाई देती है, फिर आपको सैंड दिखाई देती है, फिर आपको क्ले दिखाई देता है, फिर आपको उसके बाद ग्रेवल्स भी दिखाई देते हैं, नीचे जो बैठ जाते हैं कंकर होते हैं। तो अलग अलग लेयर्स है सॉइल की, एक ही तरह की मिट्टी नहीं होती, उसमें डिफरेंट लेयर्स होती है। उसको हम क्या बोलते हैं, सॉइल प्रोफाइल बोला जाता है। फिर उसमें वो कहता है जो सॉइल प्रोफाइल है वो रिप्रेजेंट करता है डिफरेंट लेयर्स, ठीक है। जो सॉइल प्रोफाइल है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, डिफरेंट लेयर्स ऑफ सॉइल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। आपने ये कैसे देख पाओगे, यदि हमने कुआं खोदना है, ठीक है, एक डिग वेल करना है, कुआं खोदना है, तो आप जब कुआं खोदते हो ना, तो आपको जब मिट्टी खोदते जाते हो तो आपको डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स मिलती हैं उसमें। एक ही तरह की मिट्टी नहीं, स्मूथ मिट्टी एक तरह की नहीं मिलती है, उसकी डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स मिलती हैं, ठीक है। उसमें ह्यूमस मिलता है, उसमें ग्रेवल मिलता है, उसमें क्ले मिलता है, उसमें आपको सैंड्स मिलते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स मिलती हैं आपको। वैसे ही आप जब बिल्डिंग्स बनाते हो, ठीक है, बिल्डिंग्स की कंस्ट्रक्शन करते हैं, तब भी हमें जब हम नीचे से नीचे खोदते रहते तो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स मिलती हैं, ठीक है। तो वो डिफरेंट लेयर्स को हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्स ऑफ द सॉइल भी बोले जाते हैं। आगे हम हॉरिजॉन्स के बारे में डिस्कस करेंगे, पर अभी जो लेयर्स को हम क्या बोलते हैं आपको ये माइंड में सेट करना है। जो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती है उसको हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्स ऑफ द सॉइल। और ये किससे बनती है, यस, कौन इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सॉइल प्रोफाइल रिप्रेजेंट करता है इसको। डिफरेंट डिफरेंट जो डिफरेंट डिफरेंट मेरी लेयर्स हैं उसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, सॉइल प्रोफाइल भी रिप्रेजेंट करता है लेयर्स को। और जो लेयर्स को बोलते क्या है, उसको हम हॉरिजॉन्स ऑफ द सॉइल बोलते हैं। क्लियर, ये हॉरिजॉन्स है। आगे हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हॉरिजॉन्स डिस्कस करेंगे, पर अभी आपको मैंने बेसिक थिंग समझाई है कि बोलते किसको है हॉरिजॉन्स। क्लियर। फिर वो कह रहे हैं कि हमारा जो ह्यूमस है, इसमें टर्म्स आएंगे, आपको ये टर्म्स है, पहले आपको ये टर्म्स क्लियर होनी चाहिए तभी आप आगे कर सकते हो। ह्यूमस आपको पता है क्या होता है, ह्यूमस किसी को पता है ह्यूमस क्या होता है? ह्यूमस जो भी आपको डेड मैटर से बनता है, डिकेइंग, जब भी सॉइल में किस डिकेइंग मैटर जो मतलब सड़े गले पदार्थ होते हैं, तो वो क्या है, सॉइल है। जब सॉइल में डिकेइंग मैटर्स अवेलेबल होते हैं, मतलब जो सड़े गले पदार्थ होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, ह्यूमस क्रिएट करते हैं, ह्यूमस बनाते हैं, जिससे सॉइल की फर्टिलिटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। पर बोलते हैं इसको, बनते कैसे, डिकेइंग मैटर्स। जब डिकेइंग मैटर्स क्या होते हैं, सॉइल में मिलते हैं इन द सॉइल, तो वो क्या बनाते हैं, ह्यूमस बनाते हैं, ठीक है। ह्यूमस किसको बोलते हैं, द डिकेइंग मैटर इन द सॉइल इज कॉल्ड ह्यूमस। जब भी डिकेइंग मैटर होते हैं सॉइल में, उसको क्या बोलते हैं, उसको ह्यूमस बोला जाता है। द डिकेइंग मैटर इन द सॉइल इज कॉल्ड ह्यूमस। जो भी सॉइल में सड़े गले पदार्थ होते हैं, ठीक है, उसको क्या उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम ह्यूमस बोलते हैं, क्योंकि ये ह्यूमस बनाते हैं। जब आपको पता होगा, जब भी जो सड़े गले पदार्थ है डिकेइंग मैटर से मर जाते हैं, ठीक है, जो पौधे भी डेड हो जाते हैं, जो जीव जंतु क्या है डेड हो जाते हैं, तो वो मिट्टी में मिल जाते हैं, ठीक है। मिट्टी में मिलने के बाद वो डिकम्पोज हो गए, तो ये क्या बनाते हैं, तो वे ह्यूमस बनाते हैं,
ठीक है। तो ये सॉइल की फर्टिलिटी के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आपको पता है, पूछा जाए कि ह्यूमस होता क्या है, जब डिकेइंग मैटर्स होते हैं इन द सॉइल, उसको हम क्या बोलते हैं, इसको ह्यूमस बोला जाता है, ठीक है। फिर मेरा आता है वेदरिंग क्या होता है। जब आपको पता है कि जो एक सॉइल किससे बनती है, पेरेंट रॉक से, ठीक है। पेरेंट रॉक चलो हम आगे डिस्कस करेंगे। जो एक सॉइल है वो किससे बनती है, वो एक रॉक से बनती है, ठीक है। जब भी कब रॉक्स टूटती हैं तब क्या मेरी फॉर्म्ड होती है, सॉइल फॉर्म्ड होती है। जब भी मेरी रॉक्स क्या है ब्रेक डाउन होती हैं तब भी क्या बनता है, मेरी सॉइल बनती है, उसको हम वेदरिंग बोलते हैं, ठीक है। जो ये वेदरिंग होती है, रॉक्स टूटती है, वो किस कारण से टूटती है, वो वाटर के कारण, रेन के कारण, ठीक है। हमारी विंड्स की स्पीड ज़्यादा होती है तब टूट जाती हैं। फिर उस वहाँ का क्लाइमेट, जो क्लाइमेट कंडीशंस होती हैं, टेम्परेचर होता है, उसके कारण क्या है, ब्रेक्स हो जाती है, क्या, रॉक्स। जब रॉक्स ब्रेक होते हैं तब क्या बनता है, मेरी सॉइल बोलते हैं, सॉइल बनती है, सॉइल फॉर्म्ड होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, वेदरिंग बोलते हैं। तो ये होता कैसे है, ये जब रेन की वजह से, ठीक है, जो ये वेदरिंग ऑफ रॉक्स हो रहा है, रॉक्स जो ब्रेक डाउन हो रही है किसकी वजह से होती है, ये रेन की वजह से, वाटर की वजह से, फिर हमारे विंड्स की वजह से, टेम्परेचर की वजह से, उस जगह की क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से ये क्या हो जाती है, रॉक ब्रेक डाउन हो जाता है, क्लियर। इसको ही हम बोलते हैं वेदरिंग बोला जाता है। सॉइल इज फॉर्म्ड व्हेन रॉक्स ब्रेक डाउन, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड वेदरिंग। इस प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं, वेदरिंग बोल रहे हैं। जब रॉक्स ब्रेक डाउन होती है, अब आपको पूछे रॉक ब्रेक डाउन क्यों होती है, वो भी आपको पता है, रेन की वजह से, वाटर की वजह से, विंड्स की वजह से, उस टेम्परेचर की वजह से, उस जगह का क्लाइमेट कंडीशन की वजह से क्या हो जाती हैं, रॉक्स ब्रेक डाउन, क्लियर। फिर अब आपको कोई नेक्स्ट टर्म है मेरी पेरेंट रॉक। पेरेंट रॉक क्या होती है, आपको पता है अलग अलग तरह की सॉइल होती है। जो नेचर ऑफ द सॉइल किस पे डिपेंड करता है, जिस रॉक से वो टूटी है, जिस रॉक से वो टूट के जो सॉइल बनती है वो उसका क्या होगा, पेरेंट रॉक होगा, ठीक है। वो उसका पेरेंट बन गया, क्योंकि क्यों बना उसका पेरेंट, क्योंकि उसी रॉक के सॉइल से, उसी रॉक के टूटने से वो सॉइल बनती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पेरेंट रॉक बोलते हैं। और पेरेंट रॉक पे ही डिपेंड होती है वो सॉइल की, वो सॉइल कैसी हो, ठीक है, वो सॉइल अच्छी है कैसे हो, किस पे डिपेंड करती है, पेरेंट रॉक पे ही डिपेंड करती है। देखो, द नेचर ऑफ द सॉइल दैट इज इट्स टेक्सचर एंड अवेलेबिलिटी ऑफ मिनरल्स डिपेंड, उसका टेक्सचर, उसकी मिनरल की अवेलेबिलिटी किस पे डिपेंड हो रही है, रॉक फ्रॉम विच इट इज फॉर्म, जिस रॉक से वो बन रही है, फॉर्म्ड हो रही है, उस पे ही डिपेंड करती है उसका टेक्सचर, उसके मिनरल्स, उसका टेक्सचर, उसके मिनरल किस पे डिपेंड कर रहे हैं, जिस रॉक से वो बन रही है। कौन बन रही है, सॉइल, क्योंकि रॉक के टूटने से सॉइल बनती है, ठीक है। तो जो सॉइल जिस रॉक से बन रही है तो उसका कौन सा रॉक होगा, वो उसका पेरेंट रॉक होगा, ठीक है, क्योंकि उसी से ही वो बन रही है ना सॉइल, तो वो उसका पेरेंट हो गया, उसको हम पेरेंट रॉक बोलते हैं। जिस रॉक के टूटने से जो सॉइल बनती है उसको हम उसका पेरेंट रॉक बोलते हैं, क्लियर। द नेचर ऑफ द सॉइल दैट इज टेक्सचर, अवेलेबिलिटी ऑफ मिनरल्स डिपेंड अपॉन द रॉक फ्रॉम विच इट इज फॉर्म, जिस रॉक से वो बन रही है उस पर ही वो डिपेंड करता है, क्लियर। ये हमारे कुछ टर्म्स थे, वो आपको मैंने समझा दिया।